Hello friends, welcome to Maluka IS, and today in this video we are going to discuss about rhinos and the anti-poaching efforts, government initiatives for the preservation and conservation of rhinos and their habitats. So biodiversity ka, there is a direct impact on ecosystem, aur ecosystem ke hurt hone ki wajah se wahan us region ki puri population hurt hoti hai. So this is the relation between nature and the population, the human population, right? To iske liye government kai sare anti-poaching efforts la rahi hai, habitat reconstruction, habitat rehabilitation efforts laga rahi hai, jisse ki rhinos and other biodiversity, other animals ko bachaya ja sake. Aur chuki this is a big animal, this has a great importance on the ecosystem, to isliye iska ecosystem par bahut major impact padta hai. To let's discuss on some of the points related to rhinos, their population, their habitat. Is video ka aapko ye fayda hoga, is session ka aapko ye fayda hoga ki this will make your journey to prelims and your journey to mains very easy, right? Jo aap pareshan rehte ho, yahan se ye project uthana hai, wahan se rhino ka uthana hai, leopards ka uthana hai, dolphins ka uthana hai, to aapko pareshan nahi hona padega. In a single video aapko rhinos ke bare mein puri information mil jayegi. Then we'll come up with more such videos, right? To Assam mein, jaisa ki aap jante hain ki Assam mein there has been major population of rhinos, to Assam mein there has been an anti poaching campaign. There has been an anti-poaching campaign, और उसका फायदा ये हुआ हमें कि 28 December 2021 के बाद कभी भी पोचिंग नहीं हुई. लास्ट पोचिंग वॉज ऑन हीलाकुंडा कोहरा इन गोलाघाट डिस्ट्रिक्ट ऑफ असम, राइट? तो असम इन 2022 has seen no poaching of rhino. This is a very good news. This is a very good news, and Assam has become the safe abode for greater one-horned rhinos. Iske alawa kaun kaun si, Assam is now a safe abode for rhinos. Zero poaching in 2022. Rhinos ki kuch species hain jo ki paayi jati hain, jaise ki Africa mein white and black rhino. A white rhino is not actually white in color, but it has wide mouth, but because of African accent it has been called white. Theek hai, to white rhino, ब्लैक राइनो इन अफ्रीका, उसके अलावा जावन राइनो, सुमात्रन राइनो एंड ग्रेट इंडियन राइनो कहां कहां पाया जाता है. देयर इज अ राइनो बेल्ट, उसके बारे में हम बात करेंगे. तो दीज आर द फाइव स्पीशीज. एज यू कैन सी, व्हाइट राइनो इज नॉट एक्चुअली व्हाइट इन कलर, बट इट हैज अ वेरी वाइड माउथ, दैट्स व्हाई अफ्रीकन एक्सेंट में वो व्हाइट निकल करके आता है, राइट? तो ब्लैक राइनो एंड व्हाइट राइनो रिलेटेड टू अफ्रीकन कॉन्टिनेंट, उसके अलावा सुमात्रन, Javan and Greater One-Horned Rhino, which is also called Indian Rhino. It relates to Asian continent. अब ऐसा नहीं है कि Greater One-Horned Rhino is limited or endemic to Indian subcontinent. अगर ये आपके prelims में question आता है कि Greater One-Horned Rhino is endemic to Assam या endemic to India, so this is not correct. Bhutan में भी पाया जाता है, right? ये है Rhino Belt, पूरा का पूरा worldwide अगर देखा जाए तो. So you can see pink color में Indian rhino. तो यूपी में दुधवा रीजन में भी इसके ट्रेसेस मिलते हैं पूरे में. तो दिस इज द ग्रेटर वन हॉर्न राइनो बेल्ट. उसके अलावा आप देखिए यहां पर आपको ब्लैक राइनो के एविडेंसेस मिलेंगे, प्लस व्हाइट राइनो, सदर्न व्हाइट राइनो, ये एविडेंस व्हाइट राइनो. तो अफ्रीका में ब्लैक एंड व्हाइट राइनो पाया जाता है, उसके अलावा इंडिया में ग्रेटर वन हॉर्न राइनो और यहां पर जावन एंड सुमात्रन राइनो के ट्रेसेस है. जावन एंड सुमात्रन नाम पर ही पड़े, इंडोनेशिया एंड मलेशिया जहां पर पाए जाते हैं उन्हीं के नाम पर पड़े. इसके अलावा एक और बहुत बड़ी न्यूज मुझे आपको बतानी थी कि वी आर कमिंग अप विद अ न्यू कोर्स जहां पर आपको टीचर का असिस्टेंस मिलेगा, आपको एक पर्सनल मेंटोर दिया जाएगा जिसके साथ आपके वन टू वन डिस्कशंस हो सकेंगे. देयर हैज बीन अ मेंटोरशिप प्रोग्राम, जीएस का फाउंडेशन प्लस एडवांस प्रोग्राम 2024 लॉन्च करने जा रहे हैं हम, और उसकी फीस हमने रखी है केवल और केवल 21,499 रुपीज प्लस जीएसटी, जो कि पहले काफी ज्यादा थी. तो देयर हैज बीन अ सडन एंड अ सिग्निफिकेंट डिक्रीज इन द फीस. इस ऑफर को जरूर ध्यान में रखिए, इसको कतई मत छोड़िए, और ये आपको बहुत ज्यादा बेनिफिट करेगा आपकी प्रीलिम्स, मेंस एंड इंटरव्यू तक की जर्नी में. आपका साथ देगा, देयर विल बी अ मेंटर. जैसा कि आप जानते हैं कि यूपीएससी की प्रिपरेशन हैज बिकम अ स्मार्ट प्रिपरेशन, जिसमें कि आप मेंटोरशिप के, आप गाइडेंस के बगैर नहीं कर सकते हैं. अगर आपसे बोल दिया जाए आप एनसीईआरटी पढ़िए,
ठीक है, तो एनसीईआरटीज आप कैसे पढ़ोगे? देयर आर मोर देन 40 प्लस एनसीईआरटीज, हमने उनको 5 एनसीईआरटीज में कंपाइल किया है और उस कंपाइलेशन को हम लगातार रिफाइन करते रहते हैं। हमारे जो मेंटोर्स हैं, हमारे टीचर्स हैं, इवन मैं भी उसको लगातार रिफाइन करते रहते हैं कि व्हाट विच थिंग इज इंपॉर्टेंट, विच थिंग इज सिग्निफिकेंट फॉर द प्रिपरेशन। तो अगर आप इस कोर्स को ज्वाइन करते हो तो आपको 2.5 घंटे डेली जीएस की क्लासेस मिलेंगी। देयर आर ऑप्शनल सब्जेक्ट्स एज वेल, इसके अलावा है ऑप्शनल सब्जेक्ट, उसके अलावा आपको दिया जाएगा एनसीईआरटी का 1 घंटे का डेली का क्लास। तो देयर आर 120 आवर्स का क्लास फॉर एनसीईआरटी, सारी एनसीईआरटीज उसमें कवर करी जाएंगी, आपको किसी भी चीज का टेंशन नहीं लेना है। प्लस फॉर 10 स्टूडेंट्स देयर विल बी अ मेंटर, सो यहां पे मेंटोरशिप प्रोग्राम भी इसमें करवाया जाएगा जो कि बहुत ज्यादा हेल्पफुल होने वाला है आपके लिए। सो दिस वॉज आर न्यू बैच विच इज गोइंग टू कमेंस वेरी सून। इसके अलावा आप देख सकते हैं कि ये बहुत ही ज्यादा छोटा अमाउंट है और इसको भी आप 11 EMIs में पे कर सकते हैं। दिस इज अप टू यू कि आप 11 में पे करना चाहते हैं, 5 में पे करना चाहते हैं, अकॉर्डिंग टू योर अफोर्डेबिलिटी। राइट, लेट्स कम बैक टू द टॉपिक। देन द स्टेटस, व्हाट इज द रेड लिस्ट स्टेटस, IUCN स्टेटस ऑफ दीज मेनी स्पीशीज। तो व्हाइट राइनो, ब्लैक राइनो, सबसे पहले ब्लैक राइनो इज क्रिटिकली इंडेंजर्ड, सो दिस बिकम्स इंपॉर्टेंट फॉर यू। बट ये क्या इंडिया से, इंडियन सब कॉन्टिनेंट से रिलेटेड है? क्या इसका इंडियन हैबिटेट्स पर, इंडियन इकोसिस्टम पर कोई इंपैक्ट पड़ने वाला है? नहीं, तो इसलिए यूपीएससी कभी भी नहीं पूछेगा। राइट, बट आपको पता होना चाहिए क्योंकि इसी साल राइनो का सेंसस हुआ है, तो इस वजह से ब्लैक राइनो इज बिकम्स इंपॉर्टेंट। तो क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, स्मॉलर ऑफ द टू अफ्रीकन स्पीशीज। तो व्हाइट इज वाइट, व्हाइट इज वाइट, सो दैट्स व्हाई इट्स कॉल्ड व्हाइट। राइट, नियर थ्रेटेंड है और इसका इन विट्रो फर्टिलाइजेशन किया गया, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। तो IVF मेथड का यूज करके इसका इम्ब्रियो बनाया गया है, दैट्स व्हाई इट बिकम्स इंपॉर्टेंट। व्हाइट राइनो के बारे में, व्हाइट राइनो का नाम व्हाइट क्यों है? इट्स वाइड इन वाइड माउथ। उसके अलावा अफ्रीकन सब कॉन्टिनेंट में, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में पाया जाता है, प्लस इन विट्रो फर्टिलिटी मेथड के द्वारा इसका इम्ब्रियो क्रिएट किया गया है। देन कम्स द नेक्स्ट थिंग, वन हॉर्न राइनो, ग्रेटर वन हॉर्न राइनो, द लार्जेस्ट ऑफ ऑल द स्पीशीज, ग्रेटर वन हॉर्न राइनो। इसका स्टेटस है वल्नरेबल, विच इज इंप्रूविंग डे बाय डे बिकॉज ऑफ द गवर्नमेंट का इनिशिएटिव। 2005 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ये मिशन लॉन्च किया था, इंडिया राइनो विजन 2020, और सक्सेसफुली 2020 तक 3000 हमें करना था अपना पॉपुलेशन ग्रेटर वन हॉर्न राइनो का, और वो हमने मोर देन 3000 कर दिया। अभी ग्रेटर वन हॉर्न राइनो का पॉपुलेशन हैज मार्क्ड 4000 का पॉपुलेशन। राइट, उसके अलावा देखिए जावन राइनो, इट इज ऑल्सो क्रिटिकली इंडेंजर्ड, एंड सुमात्रन राइनो इज ऑल्सो क्रिटिकली इंडेंजर्ड। आई होप आपको पता होगा कि IUCN स्टेटस कैसे डिसाइड किए जाते हैं। अगर आपको नहीं पता है तो आई विल बी कमिंग विद दिस टॉपिक बायोडाइवर्सिटी पर, मेरे पूरे कॉम्प्रिहेंसिव वीडियोज आएंगे, चिंता करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, इट हैज गॉन एक्सटिंक्ट इन मलेशिया, सो दिस इज स्टेट ऑफ द राइनो 2020। अब यहां पर आपको यह जानना बहुत ज्यादा जरूरी है कि जो राइनो सेंसस होता है, राइनो सेंसस कितने सालों के गैप में होता है? तो इट टेक्स 4 years, 4 years का इंटरवल होता है और उसके बाद राइनो सेंसस होते हैं। तो लास्ट राइनो सेंसस वॉज कंडक्टेड इन 2018, राइट, जहां तक आप देख सकते हैं यहां पर डेटा दिया हुआ है कि ग्रेटर वन हॉर्न राइनो, इसका पॉपुलेशन इज स्टिल इंक्रीजिंग, इट्स IUCN status is vulnerable, the total population is 4014 in number, right? और कुछ हैं जिनका population stable है और कुछ का population is decreasing. इसके अलावा the total population of one horned rhinos is 4012 और 4014. Assam is home to nearly 2900, और Assam में भी लगभग 2600 के आसपास rhinos are only in Kaziranga. उसके अलावा काजीरंगा के अलावा ओरांग नेशनल पार्क, पोबितोरा, इन सारे नेशनल पार्क्स में राइनोस के ट्रेसेस मिलते हैं, राइनोस पाए जाते हैं, नॉट ट्रेसेस, राइनोस पाए जाते हैं, ओरांग, पोबितोरा एंड मानस पार्क, एक्सेप्ट काजीरंगा, बिकॉज काजीरंगा में मेजर पॉपुलेशन है, अलोन हैज 2613 एनिमल्स। इसके अलावा बाकी के 250 राइनोस आर फाउंड इन काजीरंगा, ओरांग, पोबितोरा। तो असम मार्क्स द हाईएस्ट पॉपुलेशन ऑफ राइनोस इन एनी स्टेट, मतलब सबसे ज्यादा असम में ही पॉपुलेशन है। उसके अलावा इंडियन राइनोस आर फाउंड इन इंडिया, इट इज ऑल्सो नोन एज इंडियन राइनो, इट इज द लार्जेस्ट ऑफ राइनो स्पीशीज,
It has a single black horn. आप इसको पहचानेंगे कैसे? It has a single black horn, horn and armor-like body. आप इसकी बॉडी को देखेंगे, it will look like an armor, right? Armor plated body होती है. This is great horn, greater one horn rhino. They are born without horns, but horns start growing on their like face. What is the cultural significance? अब cultural significance की अगर बात करें तो Indus Valley civilization में हमें देखने को मिलता है कि there were stamps of rhinos. तो इसका मतलब है Indus Valley civilization मतलब western part of the country में भी इनका expansion था. अभी ये लगातार इनका habitat जो है कम हो गया, habitat destroy हुआ है. ठीक है, तो ये अगर हम history से connect करें environment को और सारे subjects को, तो it becomes very interesting. One of the motives of the on the Pashupati seal. So this also becomes important for you. For prelims perspective, कि पशुपति सील जो है, पशुपति का जो सील था, स्टैम्प था, उसमें and many terracotta figurines that were excavated at archaeological sites in IVC, right? तो Indus Valley civilization की कई सारी excavated sites में हमें rhinos के ऐसे motifs, ऐसे seals, stamps मिले हैं. उसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि expansion Indus Valley तक था और Indus Valley से वो shrink होते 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 आसाम तक सीमित रह गया है, उत्तर प्रदेश तक सीमित रह गया है. What are the habitats? They are found only in the Brahmaputra Valley, parts of North Bengal, parts of Southern Nepal. Nepal तराई में सबसे ज्यादा पाए जाते हैं. नेपाल तराई में ही यूपी में आता है दुधवा नेशनल पार्क. इसको ध्यान रखिएगा, ये सारी चीजें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है फॉर प्रिलिम्स पर्सपेक्टिव जो मैं बता रहा हूं. Mostly found in Assam, West Bengal and Uttar Pradesh in India, right? This is the Nepal belt of India. हमने पहले global belt देखी, अभी this is the Nepal belt of India. ये देखिए नेपाल तराई है और नेपाल तराई उसके अलावा West Bengal और ऊपर भी ये पहले extend यहाँ तक extension था, but अभी यहाँ पर नहीं है. नेपाल तराई, West Bengal and Uttar Pradesh. ठीक है? कतरनिया घाट, दुधवा एंड कतरनिया घाट, दिस इज फाउंड इन यूपी एंड वाल्मीकि आल्सो यूपी. ठीक है, वाल्मीकि नेशनल पार्क इज इन बिहार, नॉट इन यूपी, राइट? तो नेपाल तराई रीजन है इसलिए. उसके अलावा जल्दापारा, बक्सा, डिब्रू साइखोवा और इन सब के नाम आपको पता ही होंगे, काजीरंगा, ओरांग, पोवितोरा एंड मानस, जिसको हमने मेंशन किया पीपीटी में. What is the protection status? IUCN का status, जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ, it's vulnerable sites में appendix 1 पर है. Appendix 1 पर होना क्यों जरूरी है? क्योंकि इसका बहुत ज्यादा trade हो रहा है, right? इसके horn का trade हो रहा है. क्यों हो रहा है trade? क्योंकि ऐसा माना जाता है Chinese medicines में इसका use किया जाता है, Vietnam में इसको as a symbol of status माना जाता है. कई सारे traditional myths भी हैं. उसके अलावा इसको माना जाता है कि it's a high source of aphrodisiac, right? Wildlife Protection Act में this comes under Schedule 1. And sites में this comes under appendix 1. Appendix 1 या appendix 2 में क्या difference है, उनका conservation में क्या क्या difference है, उन चीजों के बारे में, इनको status कौन देता है, तो ये सारी चीजों के बारे में आपको पता होना चाहिए. These are the basics of environment. What are the differences between appendix 1 and appendix 2 of sites? ये सारी चीजें मैं videos के through आप तक पहुंचाऊंगा, don't worry. So then comes threats. Threats क्या क्या है? Poaching. इनकी poaching क्यों हो रही थी? इनके horn की मतलब हॉर्न के लिए पोचिंग हो रही थी. क्यों हो रही थी? देखिए, दे आर प्राइज्ड इन सम कल्चर्स, राइट? उसके अलावा दे आर यूज्ड इन ट्रेडिशनल चाइनीज मेडिसिन, तो चाइना के लिए स्मगलिंग, चाइना में स्मगलिंग, राइट? उसके अलावा फॉर एलमेंट्स फ्रॉम कैंसर टू हैंगओवर्स एंड ऑल्सो एफ्रोडीजियक, इट इज ऑल्सो यूज एज एफ्रोडीजियक. इन वियतनाम अ राइनो हॉर्न इज कंसिडर्ड एज अ सिंबल स्टेटस, स्टेटस ऑफ अ स्टेटस सिंबल. Due to demand in these countries, poaching pressure on rhino is ever persistent, against which one cannot let the guard down. So our country did not let the guard down. Hamari country ne sare strict measures apnaye, iske trade ko roka, smuggling ko roka, aur usse hum dekh rahe hain ki lagatar population rise kar rahi hai, right? To aur iske alawa kya kya threats hain? Population density lagatar badhti ja rahi hai, wetlands खत्म होते जा रहे हैं, habitat loss हो रहा है and genetic diversity कम हो रही है. ठीक है, genetic diversity कम हो रही है, population लगातार बढ़ती जा रही है, human population, grasslands कम हो रहे हैं, wetlands कम हो रहे हैं, इसलिए rhinos के लिए habitat का खतरा लगातार बना हुआ है. ठीक है, इसीलिए उनमें
लगातार उनका हैबिटेट श्रिंक होने की वजह से उनका भी पॉपुलेशन कम हो रहा है. व्हाट आर द कंजर्वेशन एफर्ट्स मेड बाय इंडिया? तो इंडियन गवर्नमेंट ने क्या बनाया, नेशनल कंजर्वेशन स्ट्रेटजी फॉर वन हॉर्न्ड राइनो, और उसी के अंडर में ये सारे मिशन, नेशनल विजन 2020, इंडिया वन हॉर्न्ड राइनो विजन 2020. तो इसमें क्या किया गया, इट हैज ऑल्सो एनरिच्ड द ग्रास लैंड मैनेजमेंट, क्योंकि ग्रास के बगैर तो दे कैन नॉट सर्वाइव. They have a very big body and they survive on grass, which helps in reducing the negative impact of climate change through carbon sequestration. Right? इसके अलावा आगे अगर हम देखें तो Indian Rhino Vision 2020. This is the most significant initiative जिसने अपना काम किया और rhinos की population kept on increasing and it is now जो हमारा target था 3000 का, अभी ये 4014 है. Right? It is spread over 7 protected areas in the Indian state of Assam by the year 2020. Right, government partnered with international, national and local organization. Government also partnered with World Wildlife Fund, जिसने बाद में government की तारीफ करी, government की initiatives कि भाई this has been a remarkable success. ऐसी success तो मिली नहीं biodiversity conservation में अभी तक. Right? उसके अलावा there are many different types of like campaigns and different types of projects. ठीक है, project to create DNA profiles of all the rhinos. DNA profile बनाया जाए जिसके लिए, जिससे कि उनको study किया जा सके properly. India and Nepalese government के बीच में कई सारे ऐसे accord हुए with the help of World Wildlife Fund. उसके अलावा special rhino protection force जैसे कि tiger task force, और इसके अलावा अगर देखें हम कि elephant task force, तो उसी तरीके से rhino protection force to keep a check on rhino poaching related activities at Kaziranga, क्योंकि Kaziranga में सबसे ज्यादा उनकी पॉपुलेशन है. उसके अलावा क्या किया गया, बिहेवियरल मेथड यूज किया गया. मैंने बताया ना बिहेवियरल मेथड यूज करना बहुत जरूरी है, तो गवर्नमेंट ने बिहेवियरल मेथड्स यूज करना चालू कर दिया है ऑन वर्ल्ड राइनो डे इन 2021. व्हाट डिड दे डू, दे लाइक उन्होंने जला दिया बहुत सारा राइनो हॉर्न्स. क्यों जला दिया, इसीलिए जला दिया कि जो ट्रेडिशनल प्रैक्टिसेस आप फॉलो कर रहे हो वो फालतू हैं. किसी भी तरीके से राइनो हॉर्न्स आपके लिए वो फायदेमंद नहीं है, आपके लिए लाइक दे आर नॉट वेरी ऑस्पिशियस फॉर यू. राइट, तो उनको जला दिया गया और इससे एक मैसेज गया कि दे डोंट हैव एनी वैल्यू. सो दीज आर द 5 स्पीशीज. 22nd सितंबर को वर्ल्ड राइनो डे होता है, दिस इज ऑल्सो अ वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट फॉर प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव. उसके अलावा बोडोलैंड टेरिटोरियल काउंसिल को भी गवर्नमेंट ने इंगेज किया इस काम में, और उस इंगेजमेंट की वजह से क्या हुआ कि लोकल कम्युनिटीज को हम इन्वॉल्व कर पाए इन कंजर्वेशन प्रोसेस. ये बहुत ज्यादा जरूरी है कि लोकल कम्युनिटी भी ध्यान दे, लोकल कम्युनिटी भी इक्वली इन्वॉल्व हो इन कंजर्वेशन प्रोसेस, क्योंकि कंजर्वेशन हो ही नहीं सकता लोकल, अगर गवर्नमेंट हैव टू कीप अ चेक, उसके बाद गवर्नमेंट को क्या होना पड़ेगा, वायलेंट होना पड़ेगा और वहां पर क्लैश हो जाएगा. तो गवर्नमेंट को लोकल कम्युनिटीज को इन्वॉल्व करना बहुत ज्यादा जरूरी है. यूज ऑफ टेक्नोलॉजी एंड डेटाबेस, उसमें हम जो मैंने लास्ट टाइम डिस्कस किया जियोस्पेशियल टेक्नोलॉजी का यूज कर सकते हैं. उसके अलावा लॉजिस्टिक सपोर्ट, ट्रेनिंग फॉर वाइल्ड लाइफ क्राइम एनफोर्समेंट, इसके अलावा ग्रोइंग पॉपुलेशन बाय ट्रांसलोकेटिंग एनिमल्स टू न्यू एंड सस्टेनेबल हैबिटेट्स. जो सस्टेनेबल हैबिटेट्स हैं, नए हैबिटेट्स हैं, वहां पर ले जाकर के उनको रिलोकेट कर दिया जाए, जिससे कि जो फूड स्कार्सिटी या फिर रिसोर्स स्कार्सिटी की वजह से डेथ्स हो रही हैं वो ना हो. इसके आगे कुछ और वे फॉरवर्ड है कि देयर शुड बी हैबिटेट मैनेजमेंट एंड इन्वेसिव स्पीशीज को वहां से हटाया जाए जहां पर राइनो पॉपुलेशन है. द सेंटीमेंट्स ऑफ लोकल पीपल अटैच्ड टू द राइनो मे बी इनकैश्ड, मे बी एक्ट एज अ फैक्टर इन द शार्प ड्रॉप इन द नंबर ऑफ राइनोस किल्ड. सो दिस वाज द डिस्कशन फॉर राइनो एंड आई विल कम अप विद मोर सच डिस्कशंस. थैंक यू सो मच.